सोचो अल्लाह ताला कितना खुश होगा अगर आप अल्लाह को खुश करने वाली दुआ पढ़ेंगे, और अगर लोगों को शेयर कर दी और लोगों ने तुम्हारी वजह से पढ़ ली है दुआ, तो अल्लाह तुमसे कितना खुश होगा। लेकिन उससे पहले कमेंट में अल्लाह अकबर लिखो ताकि आपको डबल सवाब मिले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब अपने बंदे की इस बात से बहुत खुश होता है जब वो कहता है, आप पढ़िए मेरे साथ, रब इग़फ़िरली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता। सुभान अल्लाह। तर्जुमा, ऐ मेरे रब, मेरे गुनाहों को माफ कर दे क्योंकि तेरे सिवा कोई और जात नहीं जो मेरे गुनाहों को माफ कर सके। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस शख्स के चेहरे को तरोताजा रखे जो मेरी हदीस सुनकर दूसरों तक पहुंचा दे। जज़ाकल्लाह खैर।